हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए एक नई वीडियो। अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं हम रेडियन का लॉक किट। एक मेरे हाथ में है BS6 का और एक है BS4 का। दोनों ही मॉडल में जो अलग अलग लॉक किट आता है, तो हम देखने वाले हैं आज लॉक किट कौन सा कितना महंगा है, कौन सा कितना सस्ता पड़ेगा और क्या क्वालिटी और दोनों में क्या फ़र्क है। तो आइए वीडियो को हम करते हैं। हम सबसे पहले अनबॉक्सिंग करते हैं BS4 रेडियन का लॉक किट है, जो कि संधार कंपनी का है। ओरिजिनल जीनियन है, ओरिजिनल भी है हमारे पास में। ये TVS का ओरिजिनल है, पर अभी हम फिलहाल में संधार कंपनी की ओपनिंग अनबॉक्सिंग करते हैं। ये है चाबी स्विच, 2 पिन का है, 2 सॉकेट का बोलते हैं जिसको अपन। इसके साथ में है एक ये पैनल लॉक है और 2 चाबी है। संधार कंपनी जिस पे SLD लिखा हुआ है। और ये पेट्रोल टैंक लॉक। ये चाबी स्विच है। देखते हैं इस चाबी स्विच में और चाबी स्विच में क्या अंतर है। हम इसको रखते हैं एक साइड में। अब बारी आती है BS6 रेडियन BS6 का लॉक किट। देखते हैं क्या अंतर है दोनों में। ये संधार कंपनी है। मैंने ओरिजिनली मंगाए थे, पर अभी ओरिजिनल अवेलेबल नहीं थे फिलहाल में, तो इन्होंने मुझे संधार के भेज दिए। रेडियन BS6 के नाम से तो मेरे पास आ गया है ओरिजिनल, जिसकी 1033 MRP है। ओरिजिनल TVS का है। चलो आओ इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो सबसे पहला चाबी स्विच, ये है BS6 का। अब इन दोनों में अंतर देखते हैं कि अंतर क्या है। तो अंतर तो सिर्फ अभी तक फ़िलहाल तो ये दिख रहा है, इधर ब्लैक है उधर सिल्वर है, ग्रे जिसको अपन बोलते हैं। दोनों ही सेम है, हल्का फुल्का फ़र्क है। BS4 का ये चाबी स्विच, ये चाबी हो गई और ये हो गया लॉक किट अपना। पेट्रोल ढक्कन, पेट्रोल ढक्कन ये है BS6 का और ये है BS4 का। दोनों में कोई अंतर नहीं दिख रहा है। दोनों पे पार्ट नंबर जो लिखे हुए हैं अलग अलग हैं। ये इसका पैनल लॉक, मतलब दोनों ही सेम है। बाकी फिर भी BS6 और BS4 के नाम से आए हैं हमारे पास में। ये BS6 का है, ये BS4 का है, ठीक है ना। बस अंतर तो यही है कि ये यहाँ पर ब्लैक बॉडी है और यहाँ पर ग्रे बॉडी है, ठीक है ना। अब आपको मैं बता दूँ इन दोनों की MRP। BS6 की MRP जो है 979, रेडियन BS6 के नाम से है, 979 MRP आती है इस पर। और BS4 की बात कर लें हम, तो BS4 100 रुपये सस्ता है, 879 MRP है इसकी। और ये इसके पार्ट नंबर हैं रेडियन के SLD 439B4। ये इसके रेडियन BS4 के हैं और इसके SLD LK 286 ये BS6 के हैं। और ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। लाइक